गया। रेनबो चिकन है? ये वाला। अच्छा ये वाला, ओके। ये रेनबो चिकन। कहाँ है? वहाँ पे बैठा है। इधर है क्या? वहाँ पे। हाँ हाँ हाँ, व्हाइट वाला चिकन ये रहा। रेनबो चिकन ब्राउन एंड ब्लैक चिकन बोल रहे हैं। कहाँ है? सेकंड वो देखो। ओह यस, इधर ब्लैक एंड ब्राउन बैठे मेरे, ये देखो। जो आपका चिकन सैंडविच बोलते हैं एंड चिकन मिलता है, वो इन एनिमल को मार के खाते हैं लोग। मैंने खाती, मैं फ्रूट खाती स्कूल में से। ये तो फिर ये चिकन, इस अच्छी बात है। चिकन को ऐसे देखो कि ये कितना प्यारा एनिमल है, लोग इसको मार के खाते हैं। इस अच्छी बात है ये? बताओ, इट्स गुड थिंग और बैड थिंग? बैड। बैड। ये देखो कितने प्यारे प्यारे एनिमल्स है, ये कितना प्यारा